साथियों नमस्कार, स्वागत है हमारे चैनल इजी स्टडी फार्मेसी में। साथियों आज हम आपके बीच बात करेंगे मैग्नेटस टी कफ सिरप। साथियों मैग्नेटस टी कफ सिरप एक कॉम्बिनेशन सिरप है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जानेंगे डिस्क्रिप्शन, कंपोजिशन, यूजेस, साइड इफेक्ट, डोजेस, सेफ्टी इंफॉर्मेशन एमआरपी की बात करेंगे। साथियों मैग्नेटस टी मैनकाइंड फार्मा का प्रोडक्ट है, जिसकी एक डिवीजन है मैग्नेट, उसी के नाम से इसका मैग्नेटस टी सिरप पड़ा है। कॉम्बिनेशन मेडिसिन है और ये क्या होता है कि ड्राई कफ, सूखी खांसी जिसमें बलगम नहीं निकलता है, नो बलगम, उसमें बहुत अच्छा रिस्पांस करता है। साथ ही साथ अगर किसी तरह के एलर्जिक सिम्टम है, जैसे कि रनिंग नोज है, स्टफी नोज है, छींक बहुत आती है, वाटरी आइज है, कंजेशन है, स्टिफनेस है, तो ऐसे केस में मैग्नेटस टी सिरप बहुत अच्छा रिस्पांस करता है। साथियों कंपोजिशन की बात करें तो इसमें कोडीन 10 mg मिला है एंड ट्राइप्रोलेडीन 1.25 mg मिला है। ट्राइप्रोलिडीन 1.25 mg जो है ये बहुत ही रेयर मिला होता है, कोडीन फास्फेट के साथ है, तो इसलिए सूखी खांसी को तुरंत ठीक कर देता है। अब साथियों यूजेस की बात करेंगे तो जैसा कि डिस्क्रिप्शन बताया, ड्राई कफ, नो बलगम, साथ ही साथ एलर्जिक सिम्टम है जैसे कि रनिंग नोज, स्टफी नोज, स्नीजिंग, वाटरी आइज, कंजेशन, छाती में नमी है, स्टिफनेस है, उसमें बहुत अच्छा रिस्पांस करता है। साथियों इसको पीने से कुछ क्षणिक साइड इफेक्ट है, जैसे नोजिया, वोमिटिंग, कॉन्स्टिपेशन टाइप के लक्षण लगते हैं। डोज की बात करेंगे तो बच्चा छोटा है, 5 साल से बिलो है, तो 3.5 ml जो है देना है 2 बार। एडल्ट के लिए 5 ml जो है या mg कह सकते हैं, सुबह शाम देना है, बीडी देना है। सेफ्टी इंफॉर्मेशन की बात करेंगे साथियों, रीड द लेबल केयरफुली बिफोर यूज एंड प्रोटेक्ट फ्रॉम सनलाइट, बच्चों की पहुंच से दूर रखें। साथियों 161 रुपये 5 पैसा इसकी एमआरपी है। 100 ml का सिरप है साथियों, मैग्नेट डिवीजन का प्रोडक्ट है, बहुत ही अच्छा सूखी खांसी का सिरप है मैग्नेटस टी सिरप। साथियों वीडियो कैसा लगा मैं जरूर बताइएगा, साथ ही साथ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। साथियों नमस्कार।